अस्सलाम वालेकुम गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप टाइपिंग कैसे करेंगे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। चले जाएंगे वीडियो की तरफ। पहले जो है ना आपको ये मतलब ये अंगूठी जो है ना आपको इस पे रखना है और इसके साथ ये डी पे रखना है, ये एस पे रखना है और ये ए पे। और इसके साथ साथ आपको ये दाएं वाला हाथ भी इस तरह है, ये बटन जो है ना आप देख सकते हैं, ये इस पर, ये इस पर और ये इस पर और ये मतलब ये इस पर। आप देख सकते हैं मैंने किस तरह रखा है। आपको बस इस पे रखना है, इस पे। और उसके बाद आपको ये फिंगर जो है ना, ये आपको इसको भी इस्तेमाल करना है, इसको आर को भी और वी को भी, जी को भी, टी को भी, बी को भी। और ये वाले फिंगर जो है ना ये डी पे, ई पे और सी पे। और ये वाले जो है ना ये एस पे, डब्ल्यू पे, एक्स पे। और ये वाले जो है ना ये ए पे, क्यू पे, जेड पे। और इसके साथ साथ ये वाले दाएं वाले हाथ भी इस तरह है, बिल्कुल सेम इस तरह है। ये वाला यू, जे, एम, एन, एच, वाई। और इसके साथ साथ ये के जो है ना इसका फिर ये इसका इस फिंगर इस्तेमाल करते हैं इसके लिए, के लिए ये। और ये भी ये इसके साथ इस फिंगर के साथ है, आप देख सकते हैं के। और उसके साथ साथ तो एल के लिए ये जो है ना, ये एल के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये ओ के लिए भी है। और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं ये कमा के लिए भी है। और उसके साथ साथ ये वाला फिंगर जो है ना ये सेमीकोलन के लिए भी है, पी के लिए भी है और ये सवालिया निशान के लिए भी है। ओके, अस्सलाम।